कहां हैं मेरे पिताजी दादी माँ? उन्हें तो रुपयों के आगे अपना बेटा नजर नहीं आता, और बेटे को रुपयों के पीछे अपना बाप नहीं दिखता। कौन हो तुम? तुम्हारी जिंदगी, अभी तो कहा तुमने गंगा को लेने आए हो, मैं ही तो हूँ गंगा। इसी बूंद को तो प्रेम कहते हैं गंगा, जिसकी गहराई में डूबकर आदमी प्रेमी बन जाता है। देखूंगी साहिबा, लौटे तो भी ना लौटे तो भी, एक बिंदी करती हूँ, अपनी गंगा को मैली मत होने देना। सारी फजाएं चारों दिशाएं अब है मेरे साथ। इस बेटी की खुशी मेरी जिंदगी का मकसद है, वो बदकिस्मती से आपके बेटे से प्यार करती है। गंगा ला तो, मैं उसके बिना नहीं जीऊंगा मौसा, मैं उसके बिना नहीं जीऊंगा। प्रेम की पसंद को मुझसे बेहतर कौन जान सकता है, लाखों में एक होगी। पहचानों से डर लगता है बाबा, मूर्तों से किस बात का डर? वो द्रौपदी थी जिसकी लाज बचाने कृष्ण आया, रंडी की लाज बचाने कोई नहीं आता। वो चौधरी, ये चोट खाई लड़की आज हमें जरूर घायल कर गई। औरत की हाय तो लोहे को भस्म कर देती है, फिर तुम तो एक इंसान हो, डरती हूँ कहीं मेरी हाय तुम्हें ना लग जाए, इसलिए हाथ जोड़कर कहती हूँ चले जाओ यहाँ से, चले। राधा से तेरी शादी होने वाली है, और तेरी गंगा नाचने गाने वाली। हारू चीजों से घर सजाए जाते हैं, बस आए न चुप पूछ सफेद पोष भागवत चौधरी से, किसे रंडी किसने बनाया, बनारस से इसे खरीद के किस लिए लाया, और अपनी बगान बाड़ी में इसे रखेल बना के क्यों रखा। आज हाथ उठाने की गलती मत कीजिएगा पिताजी, वरना बड़े छोटे की दूरी खत्म कर दूंगा। अंत ये कौन है? ये मेरी गंगा है, मेरी पत्नी है, सहाय खानदान की बहू है। खबरदार जो कोई हमारे बीच आया, वरना भागवत के साथ वो भी मारा जाएगा। बड़े घराने वाले मतलब परस लोगों के बीच हमारा कोई काम नहीं, हम अपना घर वहीं बसाएंगे जहां गंगा का धाम हो। नाचने गाने वाली महफिल और कोठों की रौनक बनती है साहिबा, घर की नहीं।